बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं ज़ुबैर बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars. तो वेलकम गाइस, आ चुके हैं हम एक नई वीडियो के साथ। जैसा कि आप देख सकते हैं, फाइनली ऑफिशियल लॉन्च हो चुकी है 125 2024 मॉडल आपके सामने है। 77 चेंजिंग की गई हैं। अगर आपको नहीं पता कि इस बाइक में क्या क्या चीज़ें चेंज की गई हैं तो ऑलरेडी यूट्यूब चैनल पर मेरी वीडियो मौजूद है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, विज़िट आपने कर लेना है। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं, बहुत ही आउट क्लास ग्राफ दिया है इस दफ़ा 125 का होंडा वालों ने। माशाल्लाह ब्लैक कलर में आप देख सकते हैं रेड कलर कैसे खूबसूरत लग रहा है। उसके बाद दोस्तों आप देखें, रेड कलर के अंदर ब्लू कलर का जो है कंट्रास्ट बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। उसके बाद जो है काफ़ी ज़्यादा जो है चेंजिंग की गई है। उसके बाद दोस्तों फाइनली जो इस वीडियो का बनाने का मकसद है वो आज है, हमने आपको इस बाइक का साउंड टेस्ट कराना है। जैसे कि आप देख सकते हैं माशाल्लाह, जैसे बाइक खूबसूरत है आपने कमेंट्स में बताना है, ऐसे ही माशाल्लाह इसका साउंड भी बहुत आउट क्लास है। तो दोस्तों थोड़ा सा अब हम इसके स्टिकर के बारे में बात करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी फ्यूल टैंक भी चेंज कर दी गई है, यानी कि उसकी शेप को भी चेंज किया गया है, ग्राफ को भी चेंज किया गया है। उसके बाद जो है साइड कवर वो भी चेंज किए गए हैं। इंजन में काफ़ी कुछ चेंज किया गया, जैसे पहले मैं बता चुका हूँ। अगर आपको इसकी तब्दीलियों के बारे में नहीं पता तो मेरी यूट्यूब चैनल पर वीडियो मौजूद है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आपने वो वाली वीडियो देखनी इंशाल्लाह। उसमें मैंने एक एक चीज़ मुकम्मल तरीके से बताई है और 77 चेंजिंग के बारे में सब कुछ उस वीडियो में डिटेल से मौजूद है। तो देख सकते हैं दोस्तों, जो है फ्रंट जो है वो भी माशाल्लाह बहुत आउट क्लास है। तो अब दोस्तों अब बगैर टाइम ज़ाया किए अब चलते हैं, अब इस बाइक का साउंड आपको टेस्ट कराते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दें। और फाइनली अगर हम इस बाइक की प्राइस की बात करें तो 2,34,900 इसकी प्राइस है। हो सकता है दोस्तों थोड़े दिनों के बाद प्राइस मज़ीद इंक्रीज़ हो जाए। तो चलते हैं दोस्तों, अब आपको फाइनली इस बाइक के साउंड की टेस्टिंग कराते हैं।